about Amazon rainforest. नंबर 1, Amazon rainforest दुनिया का सबसे बड़ा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है और धरती को 20% ऑक्सीजन भी प्रोवाइड करता है। नंबर 2, जब अमेज़न रेन फॉरेस्ट में बारिश होती है तो बारिश के पानी को जमीन तक पहुंचने में ही 10 मिनट का समय लग जाता है, क्योंकि वहां मौजूद पेड़ उस जंगल को काफी घना बनाते हैं। नंबर 3, इस जंगल में 4 अरब पेड़ है। इतने ज्यादा पेड़ होने के कारण जहाँ कई जगहों पर सूरज की रोशनी जमीन तक नहीं पहुँच पाती। सिर्फ 1% रोशनी होने के कारण जहाँ मोस्टली अंधेरा रहता है।